बच्चों में होने वाली काली या सूखी खांसी, यह रोग 5 वर्ष से 1 वर्ष के बच्चों में होता है। इससे अधिक वर्ष के बच्चों में प्रायः नहीं होता देखा गया है। इसका लक्षण फेफड़ा, श्वसन नली और गला पर अधिक दिखाई देता है। इसमें जीभ, गला इत्यादि में एक प्रकार का श्वेत परत जम जाता है जिसे मेम्ब्रेन्स कहते हैं। अगर उसे जल्दी नहीं हटाया जाता है दवा के द्वारा या सफाई के द्वारा तो वह घातक रूप ले लेता है। बच्चा धीरे धीरे मुंह से सांस लेने लगता है, नाक श्वसन बंद कर देता है, जिसके चलते आँख के सामने काला घेरा पड़ जाता है और बच्चा सूखा खांसी रात में, शाम से लेकर रात में अधिक करता है। सुबह मुंह से थोड़ा आफियत होता है। तो इस तरह से सूखी खांसी या क्रूप कफ होने पर बच्चे को हवादार जगह पर रखना चाहिए। खिड़की के पास में उसे सोने की प्रबंध करना चाहिए। बच्चा अगर छोटा है, उसे दूध लेने में कठिनाई होती है तो उसे माँ का दूध भी बदल के बकरी का दूध देना चाहिए। साथ ही घरेलू इलाज आयुर्वेद या देसी नुस्खा से जो किया जाता है उसके साथ यदि होम्योपैथिक दवा का प्रयोग प्रारंभिक अवस्था में कर दिया जाता है तो बच्चे या रोगी शीघ्र ठीक होने लगते हैं और चंगा हो जाता है। इनके दवा प्रमुख निम्न हैं, जिसमें प्रथम अवस्था में एकोनाइट स्पॉन्ज या पर्याय क्रम से अदल बदल कर जल्दी जल्दी देने से कफ ढीला हो जाता है और बच्चा राहत महसूस करता है। कफ ढीला होने के बाद हिफर सल्फर, डोसरा, एंटीटॉड इत्यादि दवाओं का प्रयोग करने से बच्चा शीघ्र स्वस्थ होता है। अब कफ ढीला होने के बाद होम्योपैथिक में कफ निकालने के लिए हिफर सल्फर का प्रयोग किया जाता है। दूसरा कफ ढीला होने के बाद बच्चे को हिफर सल्फर देना चाहिए, जिससे कफ मवाद जो भीतर में जमा रहता है उसे निकलने में सहूलियत होता है। इसमें हिफर सल्फर, डोसरा और एंटीटॉड इत्यादि कार्बोवेद लक्षणानुसार देने से बच्चा बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। यदि उपचार ढंग से नहीं किया जाता है तो बच्चे की हालत बिगड़ने लगती है और वह क्रॉनिकल स्टेज में चला जाता है, जिससे उपचार करने में कठिनाई का सामना करना पड़ता है। अतः उपर्युक्त दवाओं का समय से प्रारंभ में ही प्रयोग कर बच्चे को ठीक कर होगा।